अस्सलाम वालेकुम। 1 कप कुकिंग ऑयल, उसमें 4 मीडियम प्याज, उनको कट कर लें, उनको गोल्डन ब्राउन कर लें। गोल्डन ब्राउन होने के बाद जो है इसमें आप ये मसाले ऐड करेंगे। लाल मिर्च, हल्दी, बड़ी इलायची, आधा चम्मच गरम मसाला, जीरा, 2 टमाटर, चिली, रेड चिली, दही और हरी मिर्च। ये आधा चम्मच लीजिए। अब इसको ऐड कर दें इसमें। अब इसके साथ अदरक लहसुन का पेस्ट 2 चम्मच, बड़े वाले 2 चम्मच, चावल खाने वाले, और ये 2 टमाटर हैं, दोनों को काट के अच्छी तरह मिक्स कर लें। अच्छी तरह फ्राई करें, क्योंकि जितना भुनेंगे उतना अच्छी उसकी स्मेल अच्छी तरह चली जाएगी। अब ये मैं आपको मसाला उसमें ऐड कर दें, अच्छी तरह मिक्स कर लें। छिड़कने के लिए अब ये देखिए मसाला तेल छोड़ देगा, ठीक है। इसके बाद आप इसको ये देखें, चाहें तो एंड में आप धनिया छिड़क दें, चाहें तो इसके साथ ही डाल लें। देखिए अच्छी तरह इसको भून के एंड में इसको 10 मिनट के लिए छोड़ दें, बिल्कुल हल्की सी आंच पे। जी 10 मिनट हो गए। इसके बाद इसको आप धनिया ऊपर छिड़क के मिक्स कर लें। ये देख लें, अब अच्छी तरह मसाला और तेल अलग हो गए हैं। ये देखिए, अब नमक इसमें ऐड कर लें। नमक मिक्स करने के बाद इसको डिश आउट कर लें। अच्छी तरह नमक मिक्स